हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे आप कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में एक स्मार्ट लॉक। तो उसके लिए सबसे पहले बहुत इजी स्टेप है, हमारा वीडियो से होगा 2 या 3 मिनट का। इससे आपको पता चल जाएगा आप अपने फ़ोन में कैसे कर सकते हैं स्मार्ट लॉक इंस्टॉल। और ये वीडियो है 30 नवंबर फ्राइडे 2018 की। सबसे पहले हमें जाना है गूगल प्ले स्टोर पे। सर्च टैब पे आना, सर्च टैब पे लिखना है हमें स्मार्ट लॉक। तो दोस्तों, हमें डालना है क्रिस्टल लॉक स्क्रीन, ये 3rd नंबर वाला। इसे हम लोग ओपन करेंगे। ओपन के बाद पहले आप ये अपना इनेबल कीजिए। उसके बाद आप ये प्रीव्यू जाइए, ये जगह पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे कुछ आपको ऐसा दिखेगा, आपको अपना पैटर्न कैसे में रखा नहीं, आपको कैसा दिखाया जाएगा। इसमें मेरा ये डला है और आपको ये ऐसे करना पड़ेगा। ये भी डिसेबल किया इनेबल और डिसेबल सिस्टम लॉक स्क्रीन पे आना। तो आपके यहाँ पे मेक पासवर्ड डिसेबल होगा, इसे बंद कर दीजिए। या फिर आपका बंद हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपका बंद हो तो आपको नहीं करना पड़ेगा। ये इनेबल साउंड, ये इनेबल क्लस्टर, ये सारे ऑप्शन आपको खोलने पड़ेंगे जितने आ रहे हैं। ये रैंडम कीबोर्ड भी, ये वाला। और ये चेंज पासकोड, आपका ना पासकोड चेंज करना। पुराना वाला मेरा 1020। अब मुझे नया क्रिएट करना तो मैं कर सकता हूँ, वैसे मैं करूँगा नहीं। ये मुझे लाइव वाल पेपर, ये चेंज योर क्लॉक स्टाइल, आपको अपनी क्लॉक कैसे में करनी, मुझे तो पसंद अपनी ऐसे ही है। फिर आपसे वो ये जगह पे पूछेगा कि आपको अपना लॉक कैसे रखना है यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना और आपको अपने मन का जैसा पासवर्ड एन जैसा आपको डालना वैसा डाल दीजिए। ये नहीं मैंने यहाँ पे कहीं भी मैं बी डाल दूँ तो वहाँ पे खुल जाएगा। और आप ज़्यादा रॉन्ग पासवर्ड करेंगे तो आपको अपना एक साइड से आपका पैटर्न आ जाएगा 1020। और रॉन्ग तो अरे, तो मैं यहीं पे आता हूँ, ये बी डाला और मेरा लॉक स्क्रीन खुल गया। तो इस तरीके से आप अपना ये डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद। हमारे वीडियो पे लाइक करें और पसंद आया लाइक करें, पसंद नहीं आया तो आप डिसलाइक कर सकते हैं।